भाई गाड़ी है हुंडई की क्रेटा 2020 मॉडल। गाड़ी के चिमटे के बूथ बिल्कुल कटे हुए थे भाई। गाड़ी के अंदर से बहुत ज़्यादा खटखट की आवाज़ आ रही थी। जब गाड़ी के चिमटे हमने खोले, उनको चेक किया तो गाड़ी के लेफ़्ट राइट दोनों चिमटों के बूथ कटे हुए थे। आप सामने चेक कर सकते हैं। गाड़ी का पूरा आर्म हमने चेंज नहीं की, सिर्फ इसके चिमटे के बूथ चेंज कराए। ये आप चेक कर सकते हैं सामने। ये देखो, ये इसके चारों बूथ हमने चेंज कर दिए, 2 ये और 2 ये, चारों बूथ इसके चेंज कर दिए। उसके बाद गाड़ी के चिमटे लगाए, जिससे आवाज़ बिल्कुल बंद।